हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अपने चैनल के कुछ व्यूवर्स हैं जिन्होंने पुराने कुछ वीडियोस पर कमेंट की है कि जब भी ये अपने मोबाइल के ब्लूटूथ डिवाइस से किसी और डिवाइस को कनेक्ट कर रहे हैं, किसी और ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट कर रहे हैं, तो इन्हें साउंड की दिक्कत आ रही है। यानी इशू ये आ रहा है कि इनके उस कनेक्टेड डिवाइस में आवाज़ ना आते हुए इनके मोबाइल में ही वो आवाज़ आ रही है। हालांकि जब ये चेक कर रहे हैं तो ब्लूटूथ डिवाइस जो है वो कनेक्टेड आ रहा है, लेकिन साउंड का इशू आ रहा है, यानी इनके मोबाइल में ही आवाज आ रही है और उस कनेक्टेड डिवाइस में आवाज नहीं आ रही। तो इसका क्या सोल्यूशन है, आज के इस वीडियो के अंदर हम यही देखने वाले हैं। दोस्तों, अपने चैनल की वेबसाइट है technicalbonus.com। स्क्रीन पर नाम अभी आप देख सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल मैं इस वेबसाइट पर लिखता रहता हूँ, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो प्रैक्टिकली मैं आपको मोबाइल पर बताता हूँ किस तरीके से इसे हमें सॉल्व करना है। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आपको एक सेटिंग बताने वाला हूँ। इसे आप प्रॉपर कीजिए, बहुत ही छोटी सी सेटिंग है लेकिन इम्पॉर्टेंट है। सबसे पहला काम हमें ये करना है कि हमारे ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ, यहाँ पर मैंने एक मेरा ईयरबड है उसको मैंने कनेक्ट कर रखा है। सबसे पहले तो हमें यहाँ पर हमारे उस ब्लूटूथ डिवाइस पे आना है, मतलब यहाँ पर उसकी सेटिंग्स में आना है। अभी सेटिंग्स में हम कैसे जा सकते हैं, तो मोबाइल के सेटिंग में से भी आप जा सकते हो, बट यहाँ पर नोटिफिकेशन बार में से हमें इसे ऑन करना है। जहाँ पर ब्लूटूथ का साइन है वहाँ पर टैप एंड होल्ड करना है। तो यहाँ पर हमारे ब्लूटूथ की सेटिंग जो है वो ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि जो आपका कनेक्टेड ब्लूटूथ डिवाइस है उस पर आपको टैप करना है। बहुत सारी सेटिंग्स आपको नजर आएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर मीडिया ऑडियो का एक ऑप्शन है। अलग अलग मोबाइल में अलग अलग ऑप्शंस हो सकते हैं। कहीं पर साउंड का ऑप्शन हो सकता है, कहीं पर मीडिया ओनली हो सकता है, और अलग अलग नाम से ये हो सकता है, बट आपको इजीली समझ आ जाएगा। तो यहाँ पर मीडिया ऑडियो जो है आप देख सकते हैं फ़ोन कॉल्स के नीचे। तो इसे हमें ऑन रखना है। अगर किसी वजह से ये ऑफ हो गया है तो फिर डेफिनेटली प्रॉब्लम आएगी। यानी फ़ोन के लिए तो आपका जैसे कि ऊपर की तरफ ये टिक लगा हुआ है, यानी फ़ोन कॉल्स के लिए आपका ब्लूटूथ डिवाइस जो है वो कनेक्टेड तो होगा। बट यहाँ पर जो आवाज़, जो म्यूज़िक इसके अंदर हमारे मोबाइल में प्ले होगी, वो हमारे उस कनेक्टेड डिवाइस में नहीं जा पाएगी। तो इसे हमें ऑन कर लेना है, तो इस तरीके की प्रॉब्लम जो है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी।